हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। मैं हूं प्रदीप सिंह, इंटीरियर डिज़ाइनर, और आज मैं आपके सामने लेकर आया हूं मीका कंपनी के RB42 बुक शेल्फ स्पीकर्स। पहले इसको अनबॉक्स करते हैं, फिर इसके अंदर देखते हैं इसकी स्पेसिफिकेशंस क्या क्या है। डब्बे में डब्बा, तो इसके अंदर एक और बॉक्स है। ओके, तो यहाँ पे आ जाते हैं हमारे पास स्पीकर। सबसे पहले इसके अंदर आ गया है हमारा पेपर वर्क। देन इसके बाद हम आ जाते हैं इसके बाद ये कुछ फोम्स है मेरे ख्याल से स्पीकर के नीचे रखने के लिए। आई मस्ट से बहुत अच्छी क्वालिटी एंड फिनिश के अंदर है ये आते हैं मैग्नेटिक ग्रिल के साथ में। मैग्नेटिक ग्रिल ये आप अगर देख सकते हो तो ये छोटा सा बुक शेल्फ प्यारा सा है और काफ़ी हेवी है। इसके अंदर 4 इंच का वूफर है और 0.75 इंच का सिल्क डोन ट्विटर है। अगर हम इसके आउटपुट की बात करें तो इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स जो है वो 50 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज तक का इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है। और उसके अलावा मतलब इट्स लाइक 9 इंचेस टॉल, ठीक है, समवेयर अराउंड 5 इंचेस वाइड एंड अप्रॉक्सीमेटली 8 इंचेस डीप। काफ़ी हैवी है और इसके पोर्ट्स भी काफ़ी मतलब प्रीमियम फील होते हैं। मतलब अगर आप देखोगे ये जो हैं, ये जो पोर्ट्स हैं काफ़ी प्रीमियम है इसके। पोर्टेड कैबिनेट, इसकी सेंसिटिविटी जो है दैट इज़ 83 dB। सेंसिटिविटी थोड़ी सी कम है, बाकी बहुत ही छोटे से बुक शेल्फ स्पीकर हैं। ग्रिल उतरने का बहुत ही सुंदर दिखते हैं। कि चलो इसको एक बार चला के देखते हैं कि इसका क्या आउटपुट है और क्या इसकी क्वालिटी है। चलो
आई होप आपको थोड़ा सा तो आइडिया लगा होगा कि इसकी आवाज़ कैसी है, मतलब एग्जैक्टली जो हम सामने सुन पा रहे हैं और जो आप वीडियो के अंदर सुन रहे हो उसमें कहीं ना कहीं डिफरेंस तो आता ही है। बट आई मस्ट से कि इसकी आवाज़ इसके साइज के हिसाब से बहुत सॉलिड है। एक्सपेक्टेड नहीं था कि इतनी लोअर फ्रिक्वेंसीज को प्रोड्यूस कर पाएगा ये, बट ये काफ़ी अच्छी लोअर फ्रिक्वेंसीज प्रोड्यूस करता है और क्लैरिटी वाइज बहुत अच्छा है। ये फुल रेंज फील होती है आपको। कुछ टाइप की म्यूजिक में तो आपको ऐसा लगेगा कि आपको सबवूफर की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, मतलब इतनी लोअर फ्रिक्वेंसी से प्रोड्यूस करते हैं ये, और काफी लाउड भी हैं क्योंकि इसकी सेंसिटिविटी थोड़ी सी कम है, तो थोड़ी ज्यादा आवाज करनी पड़ती है इसको प्ले करने के लिए। बट हाँ, अगर आपका एम्पलीफायर अच्छा खासा पावरफुल है तो ये काफी लाउड है। और अगर बात करें इसके लुक्स की तो डेफिनेटली ये बहुत प्रीमियम फील होते हैं ये। एक तो सबसे पहली बात कि इसमें जो ग्रिल भी है वो आपकी मैग्नेटिक ग्रिल है, तो अगर आप देखोगे तो मतलब जस्ट सीधा पेस्ट हो जाती है आपकी, जस्ट कैच हो जाती है इसमें आपकी। और समटाइम्स कई बंदों को एक होता है कि मतलब अगर आप इसको सीधा रखो या उल्टा रखो, कैसी भी रखो इसको, ग्रिल आपकी किसी पोजीशन में आपकी, इन्होंने बहुत ही फाइन क्वालिटी का इन्होंने जो फिनिश दी है, तो प्रीमियम तो बहुत लगता है छोटा होने के बाद में। हाँ, बट इसके अंदर एक चीज़ की मैं कहूँगा कि इसमें एक चीज़ है कि इसको आप वॉल पे हैंग नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें इन्होंने कहीं पे भी इन्होंने ना वॉल हैंग के लिए कोई आपको क्लिप नहीं दिया है इन्होंने, जिस पे आप इसको वॉल हैंग कर सको। इसको आपको या तो टेबल पे रखना पड़ेगा या इसके लिए आपको एक स्टैंड ही लेना पड़ेगा साथ में, तभी आप इसको एक अपने आई लेवल तक या अपने ईयर लेवल तक इसको रख सकते हो उसको। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें, और इसी टाइप के वीडियोस देखने के लिए फॉलो फॉर मोर। साइनिंग ऑफ, प्रदीप सिंह, इंटीरियर डिजाइनर। मिलते हैं फिर एक बहुत जल्द एक नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।